मैक्स कह रहा है मेरे को भी पीना है। सो गाइस, दिस इज JiViSa का काढ़ा एंड इट इज रियली गुड यार। अगर आप मॉर्निंग में उठ के ये काढ़ा पी रहे हो विंटर्स में, आपको जुकाम नहीं होगा, खांसी नहीं आएगी। इट इज रियली गुड। इनफैक्ट मैंने अपने एक दो नेबर्स एंड रिलेटिव को पिलाया ही, वो भी फैन हो गए। मैक्स कह रहा है मेरे को भी पीना है। इसकी खुशबू इतनी अच्छी है ना, उसका टेस्ट बिल्कुल काढ़े जैसा नहीं है। मतलब जिनको जिंजर लेमन अच्छी लगती है वो फैन हो जाएंगे इस फ्लेवर का, बहुत ही अच्छा। एंड टेस्ट तो वाओ। हफ्ते भर पहले अपनी पड़ोस की आंटी को बुलाया, वो घर पे आ रखी हैं और उनकी आवाज ही नहीं निकल रही है, वैसे बात करी थी। उनकी आवाज आ ही नहीं रही है, आवाज मिसिंग है। मैंने कहा आंटी 1 मिनट, आपको ना काढ़ा पिलाते हैं। आंटी को हमने काढ़ा पिलाया। उस दिन मेरी मम्मा का बर्थडे था, तो हम कुछ सामान लेने बाहर गए। हम 10-15 मिनट्स में वापस आए, आंटी ना पसीनों में बैठी हुई और उनकी आवाज भी आ रही है गेट तक। मैंने आंटी ये क्या हो गया? बोलती, बेटा बहुत खतरनाक था ये तो। Shop clean at JiViSa.in.